स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने चैनल ऑल इन वन सॉल्यूशन इन हिंदी में। दोस्तों मैं हूं नीरज आर्य। दोस्तों आज हम बात करेंगे कुत्तों में खांसी की समस्या। जो आपके कुत्ते पेट्स हैं, डॉगी हैं, उनमें खांसी की समस्या के लिए घरेलू उपचार, देसी इलाज और साथ में जो आपका होम्योपैथिक इलाज बताएंगे आज हमको। तो दोस्तों ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों कुत्ता जो है बहुत ही वफादार जानवर है, हमारी रक्षा करता है, हमारी चौकीदारा करता है। तो हमें जो है इसका भी खास तौर से ध्यान रखना चाहिए क्योंकि ये बोल नहीं सकता। और पशु सेवा जो है इस समाज में, इस पृथ्वी पर सबसे अच्छी मानी गई है। तो आप जो है इसका लाभ उठाएं। दोस्तों हमारे डॉगी को जो है अक्सर खांसी जो है हो जाया करती है। तो कुत्तों की खांसी के लिए हमें जो है कुछ घरेलू उपचार कर सकते हैं। हम होम्योपैथिक दवाइयां हैं जो मैं आपको आज बताऊंगा इस वीडियो में। दोस्तों शरीर में कुत्ते की पसलियों में पीड़ा, खांसी के साथ उल्टी व लार का अधिक गिरना आदि लक्षण प्रकट होते हैं। वस्तुतः खांसी में कुत्तों को बहुत कष्ट झेलना पड़ता है। इसके कष्टों को देखते हुए यह कुकर यानी कुत्ता खांसी के नाम से भी प्रसिद्ध हो गई है। दोस्तों इसके उपाय के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आयुर्वेदिक देसी नुस्खा बताऊंगा मैं आपको, नोट कीजिएगा आप। तेजपात जो मसाले में गिरता है, तेज पत्ता कहते हैं इसे। तेजपात, बहेड़ा, गठैला, तिवड़ा, अकरकरा, गुगची की जड़ सभी सम मात्रा में यानी बराबर मात्रा में लेकर इनको कूटकर पानी में उबालकर गाढ़ा कर लें। इससे दिन में कई बार गले में मालिश करते रहने से ये जो गले पे मालिश करने से भी खांसी जो है मुक्त हो जाती है। तो दोस्तों एक बार फिर सुनिए, ये जो सब चीजें मैंने बताई हैं इनको कूटकर उबालकर गाढ़ा कर लें और इसे जो है कई बार गले में मालिश करते रहने से खांसी जो है मुक्त हो जाती है, बिल्कुल ठीक हो जाता है। दोस्तों नंबर 2 बात करेंगे हम होम्योपैथिक के बारे में। होम्योपैथिक चिकित्सा बहुत ही ज्यादा कारगर है, इसके बारे में बताएंगे अब। नंबर 1 दवाई लिखनी है आपको मर्क्यूरियस वाइवस 30 की पोटेंसी में यानी पावर में। मर्क्यूरियस वाइवस 30 भयंकर खांसी, शरीर में कंपन व कुत्ता आगे झुकने की चेष्टा करता है तो इसमें 3 बूंद हर 4 घंटे पर दें, जिससे आपका कुत्ता जो है स्वस्थ हो जाएगा। दवाई नंबर 2 नक्स वोमिका 30 की पोटेंसी में, 30 की पोटेंसी में आपको लेनी है। खांसी के साथ दौरे, उबकाई, सर्दी लगे व पंजों से अपनी बगलें खुरचे नोचे, तब आपको 3 से 4 बूंद की मात्रा में दिन में 2 बार दें। दोस्तों उक्त दवाओं से लाभ न होने पर ब्रायोनिया 200 या बेलाडोना 200 बहुत अधिक लाभ करती है, तो आप ये दे सकते हैं। अब दोस्तों बात करेंगे, यदि खांसी के साथ कुत्ते की सांस फूलती है तो आपको देनी है अमोनियम कार्ब 200 की पावर में और आर्सेनिक एल्ब 200 की पावर में। और दोस्तों खांसी के साथ उल्टी होती है तो आपको दवाई देनी है इपिकॉक 30 की पावर में। और दोस्तों खांसी के साथ बलगम भी आता है तो एंटिमटॉर्ट 200 पोटेंसी और नेट्रम सल्फ 200 की पोटेंसी आपको देखनी है। और दोस्तों खांसी के साथ उसकी आवाज भी बैठ जाती है, तरह तरह की आवाज आती है, तो आपको देना है एम्ब्रा ग्रीस 200 की पोटेंसी में और ड्रोसेरा 30। खांसी में सांस घुटने और बलगम निकले, चेहरा नीला पड़े तो आपको देनी है एंटिमटॉर्ट 200 की पोटेंसी में। दोस्तों खांसी के समय गले में सूजन की स्थिति में एपिसमेल 200 देनी है आपको। और दोस्तों खांसी के साथ खांसते शरीर में नीलापन आ जाए वह ठंडा पड़ जाए कुत्ता, तो आपको कार्बोवेज 30 और 200 की पावर में आपको देनी है। 30 की पावर में दे सकते हो, 200 की पावर में दे सकते हो अधिक बीमारी होने पर। दोस्तों सूखी खांसी का दौरा की दिक्कत है, यदि सूखी खांसी है और दौरा है तो आप इसको दवाई बदल देंगे। इसकी दवाई देनी है आपको बेलाडोना 200 और ब्रायोनिया 30 और क्यूप्रम 200 और ड्रोसेरा 30। तो दोस्तों ये थी आपकी खांसी की संपूर्ण चिकित्सा, जिसमें हमने आपको आयुर्वेदिक बताया और होम्योपैथिक बताई। अलग अलग समस्या
जैसे सिम्टम्स बदल जाते हैं, जैसे सांस के साथ सांस फूलना तो अलग दवाई है, खांसी के साथ उल्टी है तो अलग दवाई है, खांसी के साथ बलगम है तो अलग दवाई है, आवाज बैठ रही खांसी तो अलग दवाई है, और जो है खांसी में सांस घुटे और बलगम निकले, चेहरा नीला पड़े तो अलग दवाई है, यदि दौरा पड़ता है तो अलग दवाई है, सूखी खांसी के साथ है तो अलग दवाई है दोस्तों, सूजन है उसके गले में तो अलग दवाई बताइए मैंने आपको, खांसते खांसते शरीर नीला हो जाता है, ठंडा हो जाता है तो उसकी अलग दवाई है। तो दोस्तों ये संपूर्ण चिकित्सा की वीडियो मैं आपको बनाई है। बार बार मेरे दर्शकों के आग्रह पर वो कहते हैं कि ये वीडियो बनाइए, तो मैंने ये वीडियो बनाई है। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों यदि अच्छी लगी हो तो लाइक का बटन जरूर दबा दें। यदि आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट कर सकते हैं और मेरे को शाम को 7 बजे से 8 बजे के बीच में फोन कर सकते हैं। हमारा नंबर है 9358355487। इस पे आप घंटी कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। 24 घंटे के अंदर अंदर 1 घंटे के अंदर आपके व्हाट्सअप का जवाब दे दिया जाएगा और आप कमेंट भी कर सकते हैं। दोस्तों मैं अनुरोध करूंगा, जो लोग इस चैनल पर नए हैं उन्होंने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल रंग के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे हमारी वीडियो आपको मिलती रहेंगी सबसे पहले, सबसे जल्दी। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।